नमस्कार ब्यूटीफुल सोल्स। मैं रितिका फिर हाजिर हूँ एक बार एक नई कविता के साथ। और आज की कविता का टाइटल है बरगद का पेड़। ये कविता एक ऐसी थीम पर आधारित है जिसमें एक पक्षी जो कभी बरगद के पेड़ को अपना मानता है, कभी डाल को, कभी उस घोंसले को, और कभी जो उसके साथ दूसरा पक्षी रह रहा है कभी उसको अपना मानता है। पर वो खुद से कभी कनेक्शन नहीं बना पाता और कभी खुद से नहीं जुड़ पाता। कभी उसे डर लगता है पक्षी छोड़ के चला जाएगा, कभी घरौंदा टूट जाएगा, कभी पेड़ काट दिया जाएगा। तो इस तरह की जो सिचुएशन है उस थीम पर ये कविता आधारित है। आई होप आपको कविता पसंद आएगी। तो कविता पसंद आए तो ज़रूर मुझे फीडबैक दीजिएगा। मैं बिना देर के स्टार्ट करती हूँ। सहेज कर बैठे थे जिसकी यादों को, वो पंछी तो हमारा कभी था ही नहीं। कभी इस डाल कभी उस डाल वो मुसाफिर भटक रहा था। हम ही थे एक जो बनने चले थे उसका एक घरौंदा। हिज्र की बेबस वो मोहब्बत कमबख्त क्या ही रंग लाई है। हमारे आंसुओं से बहकर उसकी असली रंगत सामने आई है। माफ़ी गुनाहों की कहाँ होती है हुजूर, गलतियों पर किया जाता है माफ़ तो। बेवजह का जिक्र है ये तो कि मलाल दिल में रख कर बैठे हो। बेवजह का जिक्र है ये तो कि मलाल दिल में रख कर बैठे हो। जिसके नशे में चूर हो जनाब, जरा नस्ती से उठकर तो देखो, क्या तुम भी उसके दिल में कभी रहते हो। न पंछी तुम्हारा ना वो डाल तुम्हारी, ना उसका घोंसला तुम्हारा ना वो पेड़ का आंगन तुम्हारा। फिर भला किस बात का गम किस बात का शिकवा। आसमान में उड़ता हुआ पंछी साथी नहीं हमारा। जो टूटा तुमसे उड़कर गया ऊंचा, जो छूटा तुमसे वो उड़कर गया ऊंचा, वो नहीं था तुम्हारा सहारा। किस बात का मलाल करते हो यार, किस बात का मलाल करते हो यार। जब दिल उदास हुआ करे तो कलम उठा लिया करो। सुना है कलम से जख्म तुम बड़े ही गहरे किया करते हो। आंखों से आंसू छलका लबों पर खामोशी ला, तुम शब्दों से वार किया करते हो। क्यों गिला तुझे वो पंछी अगर तेरा ना हुआ। खुला आसमां है तेरे पास अपनी उड़ान भरने को। क्या पता एक काफिला तुझे भी नसीब हो जाए। तू उस खुदा की नियत पर शक न किया कर। तू उस खुदा की नियत पर शक न किया कर। आज किया है तुझे अगर जुदा किसी से, किसे खबर कब तेरे वो करीब ले आए। किसे खबर कब किसे वो तेरे करीब ले आए। खुदा की नियत पर यूं शक न किया कर। रकीब की महफिल में यूं गमजदा नहीं होते। रकीब की महफिल में यूं गमजदा नहीं होते। हर दफ़ा जो राहों में मिले तुझे, बस इतना समझ ले कि वो हमजदा नहीं होते। तू न कर ऐतराज अपनी इस नेक दिली पर। नाजुक होना गुनाह नहीं, खुदा की नेमत है जो तुझे सुनहरे दिल से नवाजा है। वो राह है ऊपर वाले की, डरना इस रास्ते पर चलने पर दिल में घाव नहीं होते। अधर सी अटकी भंवर में भटकी, जाने कहाँ को चली हूँ मैं। कभी डाल मेरी कभी कहूँ वो परिंदा मेरा, कभी कहती वो आंगन मेरा, कभी कहती हूँ कि बरगद का वो पेड़ है मेरा। उजड़ा घरौंदा मेरा एक तिलस्मी तूफान में, न डाल मिली न आंगन मिला, न घोंसला रहा न हौसला रहा। रह गई तो बस मैं अकेली, अपने टूटे पंखों के सहारे उड़ने का ख्वाब सजाए। रह गई तो बस मैं अकेली, अपने आंसुओं को जख्मी दिल में पिरोए, अपने टूटे पंखों के सहारे उड़ने का ख्वाब सजोए। फिर नए बीज बोए उम्मीदों के, फिर नया बगीचा बनाया, फिर एक नया पंछी आया जिसके साथ नया जीवन का मैंने फिर से सपना सजाया। हर दफ़ा ही तो चकनाचूर हुई हूँ मैं उस जालिम तूफान में, खोती रही खुद को हर दफ़ा पाने को दूसरों में अपनी पहचान में। सिमटी थी दुनिया मेरी उस बरगद के पेड़ और उस छोटे से आंगन में। पंख फैला उड़ती भी पंख फैला उड़ती भी थी तो लौट आती थी अपने घरौंदे में। डरती थी भला इसके बगैर मेरा ठिकाना कहाँ है। इस बेगानी दुनिया में इसके अलावा भला कोई मेरा अपना कहाँ है। बेफिक्री का दामन कभी थामा ही नहीं, दायरे में सिमटी रही उड़ान मेरी। कुछ रोकता नहीं था, बस मैं ही खुद को बांध के रखती थी बंधन में।
पिंजड़ा खुला था हमेशा ही, बस सोच के अंधेरे में कैद थी। मैं पहचान ही न सकी कि मैं ही मेरी पतवार, मैं ही मेरी माझी, मैं जंग की वजह और मैं ही जंग की जुनैद थी। तरबियत पर सवाल उठाए, शख्सियत पर सवाल उठाए, हम जब भी उठने को चाहें, ये जालिम हवा का झोंका बार बार मुझे जमी पर गिराए। क्या अल्फाजों से बात खत्म हो जाया करती है? क्या कलम से बयां करने से दर्द रुस्वा हो जाता है? क्या दिल पत्थर का कर लेने से सनम रुखसत हो जाता है? अफलातून सी बातें हैं, बिना सर पैर की गज़लें कहा करते हो। कोई नगमा लिखो, कोई प्यार का गीत लिखो, तुम भी अब भला कैसे कैसे अफसाने कहा करते हो। मशहूर हुआ करते थे तुम तो उस कलम के शहर में, कैसे गुमनामी में खोते जा रहे हो। आखिर किसका दामन थाम लिया है तुमने, जो खुद से ही जुदा होते जा रहे हो। बेफिक्री और उड़ान, इससे ही नवाजा है खुदा ने तुम्हें। बेफिक्री और उड़ान, इससे ही तो नवाजा है खुदा ने तुम्हें। तो भला तुम फिर से क्यों उड़ने में घबरा रहे हो। माना ना घरौंदा है तेरा, ना वो बरगद का पेड़, ना पंछी तेरा साथी और ना ही तेरी वो हरी पेड़ की डाल। खुला आसमान तुझे बुला रहा है तेरे ऊंचे हौसलों की उड़ान देखने को। एक पंछी के दूर जाने का गम न कर, पूरा कारवां तुझे पुकार रहा है। हो तेज बारिश तो थमकर बैठ जाना अपने ही पंखों की छांव में। जब लगे तूफान के थपेड़े तो मजबूत चट्टान सा खड़ा हो जाना तू उन हवाओं की राह में। थामेगा जो दामन उस परवरदिगार का, आसमां भी सजदा करेगा तेरा और हिफाजत करेगा ये चांद तेरी, और छिपा लेगा वो अपने आंचल में। जब भी गिरेगा टूट कर वो आकर थाम लेगा, तू जब भी गिरेगा टूट कर वो आकर थाम लेगा। जब भी तू अपनी जुबां से उसका बस नाम लेगा, उस परिंदे के संग तू बस कुछ दूर ही उड़ान भर पाता। उस परिंदे के संग तू बस कुछ दूर ही उड़ान भर पाता। अब भर उड़ान ऊंची अपने भरोसे पर, जहां का जाके आसमां नाप ले। जहां का आसमां नाप ले, डर लगे कभी अगर गिरने का तो बस उस खुदा का हाथ थाम ले। छोड़ वो पंछी वो टहनी वो बरगद का पेड़, अब छोड़ भी दे वो पंछी वो टहनी वो बरगद का पेड़ और वो आंगन। पंख फैला उड़ान भर, न पीछे मुड़कर देखना अब कभी। खुद से ये तू आज वादा कर, बस अब और न डर, चल अब तू एक बार फिर एक नए सफ़र की शुरुआत कर। बस अब तू और न डर, चल एक बार फिर से एक नए सफ़र की शुरुआत कर। जुटा हौसला, दिखा थोड़ी हिम्मत, खुदा के सजदे में सर झुका, फिर अपने पंखों को फैला। चल अब तू एक नई ऊंची उड़ान भर, चल फिर एक बार तू एक नई शुरुआत कर। चल अब तू फिर एक ऊंची उड़ान भर, चल एक बार फिर तू एक नई शुरुआत कर। धन्यवाद दोस्तों, ये थी कविता। आई होप आपको पसंद आई हो और आप रिलेट कर पाए हो। मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। जल्दी मिलूंगी एक नई कविता के साथ। बाय बाय, टेक केयर।